एक छोटी सी बिल्ली थी। नाम था मिन्नी। वो बहुत प्यारी थी, लेकिन उसकी माँ उसे बार बार डांटती, मारती और खाना भी नहीं देती थी। मिन्नी को समझ नहीं आता था कि माँ उससे इतना गुस्सा क्यों करती है। वो चुपचाप कोने में जाकर रोती, फिर भी हर सुबह माँ के पास जाकर प्यार से म्याऊं कहती। एक दिन माँ ने देखा मिन्नी ने उसके लिए थोड़ा दूध छोड़ दिया था। तब माँ को एहसास हुआ मिन्नी तो उससे सिर्फ प्यार चाहती थी। उसी दिन से माँ ने उसे गले लगा लिया और मिन्नी की दुनिया बदल गई।